एंड स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल मेडिकल टिप्स में। आज हम आपके लाए सितोप्लादी चूर्ण। इस पाउडर के बारे में पूरी जानकारी देंगे। इसे कौन सी कंपनी बनाती है, कितने एमआरपी का मिलता है, ये कौन सी कंडीशन में इस्तेमाल किया जाता है, क्या इसके यूजेज हैं और क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। ठीक है फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, फ्रेंड आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी जो सबसे पहले आप तक पहुँच सके, आप जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। तो फ्रेंड जैसा कि देख सकते हैं, ये मेरे हाथ में जो डिब्बा है सितोप्लाजित नाम से चूर्ण आता है मार्केट में, वैद्यनाथ कंपनी का। ये कंपनी जो है मतलब देसी दवाइयाँ बनाती है, टोटल देसी दवाइयाँ, अंग्रेजी दवाइयाँ नहीं बनाती है और ये हर्बल दवाइयाँ बनाती है। बहुत ही अच्छी जानी मानी कंपनी है अपनी इंडिया की। मैन्युफैक्चर डेट देख सकते हैं, ये 7/2019 में बनाया गया है। इसे एक्सपायर हो रही है 6/2021, काफ़ी लंबी एक्सपायरी है इसकी। एमआरपी पर नजर डाल लेते हैं, इसकी 115 रुपये का एमआरपी है। ये 60 ग्राम का मतलब पाउडर, 60 ग्राम पाउडर होता है। इसमें आप मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं, मिल जाएगा बहुत आसानी से, ज़्यादा महंगा नहीं है फ्रेंड। आप इसे कौन सी बीमारी में इस्तेमाल करना है उसकी बात। चूर्ण ये जड़ी बूटियों से बनाया गया है, खासकर मतलब उन लोगों के लिए जिन्हें खांसी वगैरह, बलगम, जुखाम, सर्दी, ठंड गर्म वगैरह ज़्यादा पैदा हो जाती है बीमारी, उन बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये दालचीनी, पीपली मतलब ये इलायची, पीपली व दालचीनी मतलब और भी जड़ी बूटियाँ काफ़ी मिलाई गई हैं इसमें, तब इस चूर्ण को बनाया गया है फ्रेंड। बहुत ही बेहतरीन ये चूर्ण है। इसे आप जैसे कि आपको जुकाम हो गया, खांसी हो गई, नज़ला हो गया और आपके गले में खराशें पड़ रही हैं, खुश्की हो गई है, गले में बहुत ज़्यादा थूक निकल रहा है, तब भी दर्द हो रहा है, आपके गले में बहुत ज़्यादा दिक्कत पैदा हो रही है, सूजन आ गई गले में और खांसी ज़्यादा आ रही है, लगातार खांसी आ रही है, आप खांसते परेशान हैं, आपको खांसी आ रही है तो सांस भी फूल रही, बलगम भी आ रहा है, तो उन बीमारियों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही बेहतरीन ये चूर्ण है। इसकी डोज की बात करता हूँ, इसे आप 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम, सुबह शाम ले सकते हैं। इसे खाना खाने के बाद, नाश्ता करने के बाद ले सकते हैं। ये इसकी डोज है। बच्चों को देना है तो आधा चम्मच से भी थोड़ा कम देना है, सुबह शाम दे सकते हैं उन्हें ताज़ा पानी से। पानी का इस्तेमाल खूब ज़्यादा करना है आपको। तो फ्रेंड आपको कैसे भी एंटी एलर्जी वाली खांसी हो, जिससे निमोनिया वगैरह बन जाती है, उनमें भी काम आता है ये फ्रेंड। बहुत ही बेहतरीन ये चूर्ण है। ये सब देसी दवाई से इसको बनाया गया है। इसका फ्रेंड साइड इफेक्ट ऐसे आप लगातार बहुत ज़्यादा समय तक इस्तेमाल करेंगे तो आपको थोड़ी जलन पड़ सकती है। जलन का मतलब ये है थोड़ी, अगर पानी ना पिएंगे तो आपको थोड़ी सी जलन वगैरह पड़ सकती है। ये कुछ साइड इफेक्ट होते हैं। साइड इफेक्ट वैसे कोई ज़्यादा खास नहीं होते फ्रेंड इसके, इसलिए फ्रेंड फिर भी मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप अगर इस चूर्ण का इस्तेमाल कर रहे हैं, पहले आप नज़दीकी डॉक्टर को, फ्रेंड डॉक्टर से सलाह लें, फिर उसके बाद इस चूर्ण का इस्तेमाल करें, वैसे इस्तेमाल ना करें। ठीक है फ्रेंड, हालांकि देसी दवाई है लेकिन फिर भी साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, इसलिए फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें, फिर उसके बाद मेडिकल स्टोर से लेके आप तब इस्तेमाल करें। कैसी भी आपकी खांसी हो या सांस फूलती हो आपको, जैसे जो बुजुर्ग लोग हो जाते हैं घर में, उन्हें मतलब थोड़ा सा काम कर लेते हैं, सांस फूल जाती है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन ये चूर्ण है। उन्हें आप खिलवा सकते हैं या दूध के साथ भी दे सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन है। और बॉडी में थोड़ी एनर्जी भी आती है इसे खाने के बाद। बहुत ही बेहतरीन ये चूर्ण है। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो। दवाई की जानकारी जानना चाहते हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके।